बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज मैं आपके साथ बहुत ही ज़बरदस्त चिकन हलीम की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जिसको दलीम भी कहा जाता है। इसमें तकरीबन 5 किस्म की दालों का इस्तेमाल होता है, मतलब 4 दालें और 1 चावल का इस्तेमाल होता है। इसमें चने की दाल मैंने ली है 125 ग्राम, दाल माश 125 ग्राम ली है, दाल मूंग 125 ग्राम ली है, दाल मसूर जो है 125 ग्राम, और चावल भी 125 ग्राम ही लिए हैं। अब इनको मैंने सॉक कर ली, 5 से 6 घंटे के लिए भिगो के रख दिया था, पानी में धोकर भिगो के रख दिया। आप इसे ओवरनाइट भी सोक कर सकते हैं। और अब ये दाल को मैंने स्टेन करके मैं इसको बॉईल करने के लिए रख रही हूँ। चने की दाल को सबसे पहले मैं बॉईल करूँगी, क्योंकि ये ज़्यादा टाइम लेती है बॉईल होने में। इसको तकरीबन 6 से 7 मिनट के लिए मैं प्रेशर कुकर में इसको कुक करूँगी। इसमें तकरीबन 5 कप 5 से जो है ना वो ऑलमोस्ट 7 कप जो है ना पानी के डाल के रखते हैं, और 1 चम्मच नमक, और 6 से 7 मिनट के लिए प्रेशर कुकर में पका लें। और जैसे ही दाल ये तकरीबन 6-7 मिनट तक पक चुकी है और ये बॉईल भी हो चुकी काफ़ी हद तक, अब इसमें बाकी दालें शामिल कर दूंगी, और बाकी जो दालें और चावल शामिल करके इसको मैं तकरीबन 5 मिनट के लिए पकाऊंगी, मज़ीद बॉईल करूंगी उसी सॉल्ट में। जैसे ही दालें बॉईल हो रही हैं, दूसरी तरफ मैं चिकन का जो है वो कौरमा तैयार कर लूँगी, मतलब चिकन को तैयार कर लूँगी जो हलीम में हमने ऐड करना है। सबसे पहले उसके लिए मैंने हाफ़ कप ऑयल लिया है, और एक मीडियम साइज़ का प्याज लेके उसको मैंने ऑयल में फ्राई कर लिया है लाइट। उसका थोड़ा सा कलर का अब चेंज कर लेना है, सॉटे कर लेना है हल्का सा उसको। फिर उसके अंदर आप चिकन ऐड कर देना है। जो आपने चिकन लेना है वो ऑलमोस्ट 750 ग्राम्स लेना है, मतलब 3 पाव मेरा चिकन था। और दालों की क्वांटिटी तो आपको पता है कितनी है। बाज़ औक़ात लोग हलीम में जो है ना वो गंदम का भी इस्तेमाल करते हैं, वो भी सेम जितनी क्वांटिटी में दालें उसी क्वांटिटी में ली जाती है, मतलब बराबर सारी चीज़ें ली जाती हैं। लेकिन गंदम मैं नहीं इस्तेमाल करती इसमें। गंदम को भी ओवरनाइट जो है ना भिगो के रखना पड़ता है, और वो ज़्यादा टाइम कुक होने के लिए लेती है, और मैं नहीं हूँ उसमें शामिल कर रही। बाकी आप चिकन को अच्छी तरीके से इसमें फ्राई करें। जितना अच्छा चिकन फ्राई हुआ होगा उतना ही अच्छा आपकी हलीम बनेगी। अब ये आपकी चिकन फ्राई हो रहा है। अब इसमें बाकी चीज़ें ऐड करूँगी। उसमें लहसुन अदरक का पेस्ट तकरीबन 1.5 टेबल स्पून है, और 2 टमाटर है, और 1 हरी मिर्च है। अब इन सब चीज़ों को मैं इसमें ऐड कर दूँगी, और अब इसको पकाने के लिए रख दूँगी। अब इसमें मसाले ऐड करूँगी। 1 चम्मच जो है ना वो आप नमक का डाल लें, पहले भी आपने 1 टेबलस्पून दालों में डाला हुआ है। और 1 टेबलस्पून आप इसमें हल्दी डाल लें, और 1 ही टेबलस्पून लाल मिर्च डाल लें, और हाफ़ टेबल स्पून जो है ना आपने इसमें काली मिर्च ऐड कर लेनी है। और इसमें गरम मसाला भी जाएगा, लेकिन अभी थोड़ी देर बाद। मैं साबुत गरम मसाला नहीं इसमें डालती, मैं इसमें जो है ना वो दूसरा गरम मसाला डालती हूँ, पिसा हुआ, वो पिसा हुआ ऐड करूँगी। और 1 चम्मच मैं इसमें ज़ीरा ऐड करूँगी, और इसमें ज़रा अच्छे तरीके से इसको आपने फ्राई कर लेना है मसाला अच्छी तरह से, और थोड़ी देर इसको कवर करके पकाना है, ताकि चिकन थोड़ा सा इसमें गल जाए और मसाले चिकन के अंदर अच्छे तरीके से शामिल हो जाए। अब ये देखिए मेरा चिकन ऑलमोस्ट तैयार हो चुका है। अब इसमें मैं जो है वो बॉईल हुई दालें ऐड करूँगी। पहले दालें ऐड करूँगी, फिर उनका पानी भी ऐड कर दूँगी, और ये हमारा तकरीबन चिकन बिल्कुल रेडी हो चुका है, अच्छे तरीके से फ्राई हो चुका है। अब इसमें बाकी दालें ऐड करूँगी। बाकी दाल ये देखें सारी दालें ऐड कर दूँगी। ये बॉईल हो चुकी हैं तकरीबन। इनको मैंने 5 मिनट बॉईल किया है मज़ीद। पहले 7 मिनट चने की दाल को, फिर बाकी दालें डाल के मज़ीद 5 मिनट बॉईल किया। अब तकरीबन ये काफ़ी हद तक मैश हो चुकी हैं। ये हम कुछ थोड़ी देर इसमें पकाएंगे चिकन में दालों को, तो वो और पक जाएंगे। कोई 10 मिनट बाद ये इस पोजीशन में आ गया। अब मैं इसको अच्छी तरीके से जो गल चुकी हैं दालें, अब मैं इनको ऐसा ले इनको ना घोटूँगी, ताकि ये मैशी फॉर्म में आ जाए। अब इसको आपने घोटना है। और अगर आप गंदम ऐड करते हैं तो हलीम और भी कई लोग ऐड करते हैं, हलीम में ऐड किया जाता है, लेकिन अपनी मर्ज़ी पर डिपेंड करता है। लेकिन उसको आपने ज़्यादा देर भिगो के रखना है, ओवरनाइट सोक करना है, और उसको पकाने में भी ज़्यादा चने की दाल के साथ ही इसको बॉईल करना है अगर आप गंदम ऐड करते हैं। अब इसको आप अच्छे तरीके से आप जो है वो कर लें, घोट लें हलीम को।
जितने अच्छे तरीके से आप इसको घोटेंगे उतना अच्छा ये आपका हलीम तैयार होगा। अब इस तकरीबन 15 से 20 मिनट तक इसको आप घोटेंगे, और चाहे तो आप इसे हैंड ब्लेंडर से ब्लेंड भी कर लें, लेकिन आपने बहुत ज़्यादा ब्लेंड नहीं करना। अब इसको ये देखिए कितना अच्छा हमारा हलीम तैयार हो चुका है। अब ये देखिए कितना इस फॉर्म में आना चाहिए आपका हलीम, सही लच्छेदार हलीम तैयार हुआ है। अब इसको आप सर्व कर लें। सर्व करने का भी इसका ख़ास तरीका होता है। आप चाहे इसे बड़े डोंगे में सर्व करें या एक प्लेट में सर्व करें, इसको एक सर्व करने का तरीका होता है। इससे इसकी जो है ना वो लज़्ज़त दुबाला हो जाती है। अब इसमें आप ये हलीम एक प्लेट में डालें और इसके ऊपर तला हुआ प्याज थोड़ा सा डालें। तले हुए प्याज के साथ हलीम बहुत ही अच्छी लगती है। और साथ जो है ना वो लेमन बहुत ज़रूरी इंग्रेडिएंट है हलीम का, और कुछ उसमें अदरक, कटे हुए अदरक ऐड किए जाते हैं, और पुदीना और धनिया बहुत थोड़ी सी मकदार में पर डाला जाता है। पुदीने का तो बहुत ही अच्छा हलीम के साथ टेस्ट आता है। आई एम श्योर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई है तो आप वीडियो को लाइक करें, उसको शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़, और अपनी दुआओं में प्लीज़ याद रखें।